വനിതാ സംവരണ ബിൽ ലോക്സഭയിൽ ചർച്ച അല്പസമയത്തിനകം ചർച്ചയ്ക്ക് ശേഷം ബിൽ ലോക്സഭ പാസാക്കും. അതേസമയം വനിതാ സംവരണ ബില്ലിന്റെ പരിധിയിൽ ഒബിസി ന്യൂനപക്ഷ വിഭാഗങ്ങളെ കൂടി ഉൾപ്പെടുത്തണമെന്ന് ആവശ്യപ്പെട്ട് പ്രതിപക്ഷം രംഗത്തുണ്ട്. വിവരങ്ങളുമായി ഗൗതം അനന്തനാരായണൻ ചേരുകയാണ്. ഗൗതം, നിലവിൽ യു പി എ നേരത്തെ കൊണ്ടുവന്ന അസാധുവായ ബില്ലിന്മേലുള്ള ഒരു എല്ലാ രീതിയിലുള്ള കാര്യങ്ങളും ഇതിൽ പുതിയ ബില്ലിൽ ഉൾപ്പെടുത്തിയിട്ടുണ്ടെന്നാണ് മനസ്സിലാക്കുന്നത്. മാത്രമല്ല ഈ 39% തന്നെ അതിൽ തന്നെ എസ് സി എസ് ടി ഒ ബി സി പ്രത്യേകം പരിഗണനയും ചെയ്യുന്നുണ്ട്. ഇപ്പോഴുള്ള ഈ പുതിയ അവസ്ഥ എന്താണ്? ശ്യാമേം, ഇപ്പോൾ ലോക്സഭ ചേർന്നിരിക്കുകയാണ്. പ്രത്യേക സമ്മേളനത്തിൽ നമുക്കറിയാം ചോദ്യോത്തരവേളയും ശൂന്യവേളയും ഇല്ല. അതിനാൽ ഒരുപക്ഷെ നേരിട്ട് ചർച്ചകളിലേക്ക് കടക്കാനാണ് സാധ്യത. നിലവിൽ ലോക്സഭയിൽ കേന്ദ്ര നിയമമന്ത്രി അർജുൻ റാം മെഗ്വാൾ ഈ ബില്ലിൽ സംബന്ധിച്ചുള്ള വിശദ വിവരങ്ങൾ ഒരിക്കൽ കൂടി സഭാ അംഗങ്ങൾക്ക് നൽകുന്നുണ്ട്. എന്തായാലും ഇപ്പോൾ പ്രതിപക്ഷത്തിന്റെ പ്രധാനപ്പെട്ട രണ്ട് ആവശ്യങ്ങളിൽ ഒന്ന്, നേരത്തെ ശ്യാം സൂചിപ്പിച്ചതുപോലെ ഈ എസ് സി എസ് ടി വിഭാഗക്കാർക്ക് നിലവിൽ ഈ ഈ സംവരണം ഉണ്ട്. അതായത് 33% എസ് സി എസ് ടി വിഭാഗങ്ങൾക്ക് പ്രത്യേക സംവരണം ഈ ബില്ല് വ്യവസ്ഥ ചെയ്യുന്നുണ്ട്. എന്നാൽ ഒ ബി സി വിഭാഗക്കാരെ കൂടി ഉൾപ്പെടുത്തണം എന്ന ആവശ്യമാണ് ഇപ്പോൾ ഈ ഇന്ത്യ സഖ്യത്തിൽ, അതായത് ഈ ഐ എൻ ഡി ഐ എ സഖ്യത്തിലെ ചില കക്ഷികൾ മുന്നോട്ട് വെക്കുന്നത്. ഇക്കാര്യത്തിൽ ഇന്ന് ചർച്ച നടക്കുമ്പോൾ ഒരുപക്ഷെ പ്രതിപക്ഷത്തിന്റെ ആവശ്യങ്ങൾ കൃത്യമായി ആ ചർച്ചയ്ക്കകത്ത് ഇവർ പറഞ്ഞേക്കാം. ഒപ്പം 2024 ലോക്സഭാ തെരഞ്ഞെടുപ്പിൽ, അടുത്ത വർഷം നടക്കാനിരിക്കുന്ന തെരഞ്ഞെടുപ്പിൽ തന്നെ വനിതാ സംവരണ ബിൽ നടപ്പാക്കണമെന്നൊരു ആവശ്യം പ്രതിപക്ഷം മുന്നോട്ട് വെക്കുന്നുണ്ട്. അത് നമുക്കറിയാം അപ്രായോഗികമായ ഒന്നാണ്. കാരണം മണ്ഡല പുനർക്രമീകരണം നടത്തിയതിനു ശേഷം മാത്രമേ ഈ ബില്ല് യാഥാർത്ഥ്യമാകൂ എന്ന് കഴിഞ്ഞ ദിവസം തന്നെ സർക്കാർ വ്യക്തമാക്കിയിരുന്നു. കാരണം മണ്ഡല പുനഃക്രമീകരണം 2026 ശേഷമേ നടക്കുകയുള്ളൂ. ഇപ്പോൾ സെൻസസ് നടന്നിട്ടില്ല. കോവിഡ് ഉൾപ്പെടെയുള്ള പല കാരണങ്ങളാൽ 2021 സെൻസസ് നടത്താൻ സർക്കാരിന് സാധിച്ചിട്ടില്ല. അതിനാൽ ലോക്സഭാ തെരഞ്ഞെടുപ്പിന് ശേഷമാകും ഒരുപക്ഷെ സെൻസസ് നടപടികൾ നടക്കുന്നത്. അത് കഴിഞ്ഞാകും മണ്ഡല പുനർക്രമീകരണം ഉണ്ടാകുക. അങ്ങനെ വരുമ്പോൾ സ്വാഭാവികമായും ഈ ബില്ല് പാസ്സാക്കുന്നത് 2029 ലോക്സഭാ തെരഞ്ഞെടുപ്പും 26 ശേഷം നടക്കുന്ന വിവിധ നിയമസഭാ തെരഞ്ഞെടുപ്പുകൾ ലക്ഷ്യമിട്ടാണ്. പക്ഷേ പ്രതിപക്ഷം അനാവശ്യമായ ഒരു പ്രശ്നം രൂപപ്പെടുത്തിക്കൊണ്ട്, കാരണം ഇതുവരെ ഈ ബില്ലിനെ അനുകൂലിക്കുക പോലും ചെയ്യാതെ ബിൽ പാസ്സാക്കുന്നതിന് തടസ്സം നിന്ന ആളുകൾ, ബില്ലുകൾ കീറിയെറിഞ്ഞ ആളുകളാണ് ഇപ്പോൾ അടുത്ത വർഷം നടക്കുന്ന ലോക്സഭാ തെരഞ്ഞെടുപ്പിൽ ഈ 33% സംവരണം വേണമെന്ന ഒരു അപ്രായോഗിക ആവശ്യം മുന്നോട്ട് വെച്ചുകൊണ്ട് ഇപ്പോൾ രംഗത്തെത്തിയിരിക്കുന്നത്. ഏറ്റവും കൂടുതൽ ഈ ബില്ലിനെതിരെ പരസ്യമായ നാടകീയ രംഗങ്ങളടക്കമുണ്ടാക്കി പ്രതിഷേധം പരസ്യമായി പ്രകടിപ്പിച്ച പാർട്ടികൾ എസ് പി ആർ ജെ ഡി ഉൾപ്പെടെയുള്ള പാർട്ടികളാണ്. ഇന്ന് ഇവരെല്ലാവരും ഐ എൻ ഡി ഐ എ സഖ്യത്തിന്റെ കൂടെയാണ്. അപ്പൊ ഇവരുടെയൊക്കെ നിലപാടുകൾ കൃത്യമായി ശ്രദ്ധിക്കേണ്ടതല്ലേ? ശ്യാമേ, അത് തന്നെയാണ്. അതായത് ഈ ബില്ല് നേരത്തെ യു പി എ സർക്കാരിന്റെ കാലത്ത് രാജ്യസഭയിൽ പാസ്സായിട്ടും ലോക്സഭ കടക്കാത്തതിന്റെ പ്രധാനപ്പെട്ട കാരണം എന്നത് ഇപ്പോഴത്തെ പ്രതിപക്ഷ പാർട്ടികൾ, അതായത് അക്കാലത്ത് ഭരണപക്ഷത്തിനൊപ്പമായിരുന്നു ഈ സമാജ്വാദി പാർട്ടിയും ആർ ജെ ഡിയും ഒക്കെ. ആർ ജെ ഡി അന്ന് ഔദ്യോഗികമായി തന്നെ യു പി എയുടെ ഭാഗമായിരുന്നു. എസ് പി ഔദ്യോഗികമായി യു പി എയിൽ ചേർന്നിട്ടില്ലെങ്കിൽ പോലും പിന്തുണ നൽകിയിരുന്നു. അങ്ങനെ അക്കാലത്ത് ഭരണപക്ഷത്തുണ്ടായിരുന്ന, നിലവിൽ പ്രതിപക്ഷത്തായി ഇരിക്കുന്ന ആർ ജെ ഡിയും എസ് പിയുടെയും ഒക്കെ കടുത്ത എതിർപ്പിനെ തുടർന്നാണ് ഈ ബില്ല് നീണ്ടുപോയത് എന്ന കാര്യത്തിൽ യാതൊരു സംശയമില്ല. കോൺഗ്രസിനാകട്ടെ ആ സമയത്ത് ആർ ജെ ഡിയെയും എസ് പി എ ഒന്നും നിലക്കി നിർത്തുവാൻ തക്കവണ്ണം ഒരു തരത്തിലുമുള്ള രാഷ്ട്രീയ ഇടപെടൽ അവരുടെ ഭാഗത്ത് നിന്ന്, അക്കാലത്തൊക്കെ സോണിയയുടെ നേതൃത്വത്തിലാണ് രാജ്യത്ത് ഭരണം നിലനിന്നത്, അക്കാലത്ത് ഈ ബില്ല് പാസ്സാക്കാൻ വേണ്ട ചടുലമായ നീക്കങ്ങൾ സർക്കാരിന്റെ ഭാഗത്തു നിന്നും ഉണ്ടായിരുന്നില്ല. പക്ഷേ അതേ ആളുകളാണ് ഇപ്പോൾ അടുത്ത വർഷം തന്നെ ഈ ബില്ല് നടപ്പാക്കണം, അല്ലെങ്കിൽ അടുത്ത വർഷം, ഇനി 6 മാസങ്ങൾ കഴിഞ്ഞാൽ ലോക്സഭാ തെരഞ്ഞെടുപ്പാണ്, ആ തെരഞ്ഞെടുപ്പിൽ തന്നെ ഈ ബില്ല് പ്രായോഗികമാകണം എന്നൊക്കെയുള്ള വാദം മുന്നോട്ട് വെക്കുന്നു. മാത്രമല്ല ഈ ബില്ല് തങ്ങൾ കൊണ്ടുവന്നതാണ് എന്ന് ക്രെഡിറ്റ് അടിക്കാനുള്ള എല്ലാ നീക്കവും കോൺഗ്രസ് നേതാക്കളുടെയും മറ്റ് പ്രതിപക്ഷ പാർട്ടികളുടെയും ഭാഗത്ത് നിന്നുണ്ടാകുന്നുണ്ട്. എന്തായാലും വലിയ വിമർശനം ഇതിനെതിരെ ബി ജെ പിയും സർക്കാരും നടത്തുന്നു. ഏതാണ്ട് 3 പതിറ്റാണ്ട് എനിക്ക് തോന്നുന്നു അർജുൻ റാം മേഘ്വാൾ സംസാരിക്കുന്നുണ്ട്. ഗൗതം, ദയവായി തുടരുക, ഞാൻ തിരിച്ചെത്താം, വിശദാംശങ്ങൾ അറിയേണ്ടതുണ്ട്. തത്സമയം ലോക്സഭയിലേക്ക്. Be taken into consideration the Constitution 128th Amendment Bill 2023. मैं अध्यक्ष महोदय, इस बिल की कुछ जानकारियां सदन के पटल पर आपके अनुमति से रखना चाहता हूं. अध्यक्ष महोदय, ये कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल है और महत्वपूर्ण बिल है. महिला सशक्तिकरण की दिशा में एक बढ़ता हुआ कदम है. दुनिया को भी दिशा दिखाने वाला ये बिल है. अमृतकाल की बेला में भारत को विकसित भारत बनाने की दिशा में
एक महत्वपूर्ण कदम बढ़ाने वाला भी ये बिल है। माननीय अध्यक्ष महोदय, जैसे मैंने कल जिक्र किया था कि बाबा साहब भीमराव अम्बेडकर जी ने 25 नवंबर 1949 को जब संविधान बन गया था और उनका अंतिम भाषण था, तो उन्होंने एक चेतावनी दी थी कि 26 जनवरी 1950 को राजनीतिक समानता तो प्राप्त हो जाएगी, लेकिन सामाजिक और आर्थिक क्षेत्र में जो असमानता रहेगी उसे आने वाली सरकारों को दूर करना होगा। उन्होंने ये भी कहा था, मैं कोट अनकोट कहना चाहता हूँ, 26 जनवरी 1950 को हम परस्पर विरोधी जीवन में प्रवेश करने जा रहे हैं, राजनीति में हमारे यहाँ समानता होगी और सामाजिक और आर्थिक जीवन में असमानता होगी। राजनीति में हम एक व्यक्ति एक मत के सिद्धांत को मान्यता देंगे, हमारे सामाजिक आर्थिक जीवन में हम अपनी सामाजिक और आर्थिक संरचना के कारण एक व्यक्ति एक मूल्य के सिद्धांत नकारते रहेंगे। इस विरोधापूर्ण जीवन को हम कब तक जारी रखेंगे, कब तक हम अपने सामाजिक और आर्थिक जीवन में समानता से लोगों को वंचित रखेंगे। अब इसके बाद जो सरकारें आई, बाबा साहब के इस चेतावनी को भी ध्यान में ज्यादा नहीं रखा। ऐसा नहीं है कि उन्होंने योजना नहीं बनाई सामाजिक आर्थिक समानता लाने की, लेकिन जैसे ही 2014 में नरेंद्र मोदी जी आते हैं प्रधानमंत्री के रूप में देश में, उसके बाद से सामाजिक आर्थिक असमानता को दूर करने के लिए बहुत सी योजनाएं बनाते हैं, जिसका कल मैंने कईयों का जिक्र किया, बहुत सी योजनाएं जिसमें महिला सशक्तिकरण की योजनाएं भी सम्मिलित है। अब टॉयलेट बनते हैं, महिला की गरिमा भी बढ़ती है जो संविधान की प्रस्तावना में कहा हुआ, महिलाओं को समानता भी मिलती है, एक घर में लाइट एक घर में लाइट नहीं है, एक घर में टॉयलेट एक घर में टॉयलेट नहीं है। तो ये समानता लाने का अधिकार महिलाओं को सबसे ज्यादा 2014 के बाद इसने स्केल भी बढ़ाया, योजनाओं में बजट भी बढ़ाया और स्पीड भी बढ़ी। इसलिए मैं ये कहना चाहता हूं कि भारत के संविधान की प्रस्तावना में सामाजिक और आर्थिक न्याय का भी उल्लेख है और प्रतिष्ठा और अवसर की समानता का भी उल्लेख है। आज के इस बिल से महिलाओं की प्रतिष्ठा तो बढ़ेगी, अवसर की समानता भी बढ़ेगी, महिलाओं को रिप्रेजेंटेशन मिलेगा। इसके महत्वपूर्ण चार ऐसे क्लोज हैं जिनका मैं जिक्र करना चाहूँगा कि इन हम जो इस बिल के माध्यम से अमेंडमेंट कर रहे हैं, इसमें चार महत्वपूर्ण क्लोज हैं। बाकी जो चर्चा होगी उसके बाद जो विषय आएंगे उसका बाद में उत्तर देने का अवसर मिलेगा, आप देंगे तो मैं दूंगा। पहला जो क्लोज है वो संविधान का आर्टिकल 239, उसमें हम एक 239AA जोड़ रहे हैं, जिससे नेशनल कैपिटल दिल्ली की असेंबली में महिलाओं के लिए 33% सीट का रिजर्वेशन सुनिश्चित होगा। ये इट इज ए फर्स्ट अमेंडमेंट क्लॉज है इस बिल में, क्लॉज टू। फिर हम दूसरा क्लॉज 3 जोड़ रहे हैं, जिसमें 330 आर्टिकल जो संविधान का है उसमें 33A एक हम सेक्शन जोड़ रहे हैं, आर्टिकल जोड़ रहे हैं, जिसके अनुसार महिलाओं के लिए लोकसभा में 33% आरक्षण होगा लोकसभा में। ये बहुत बड़ा कदम है अध्यक्ष जी, बहुत बड़ा कदम है। और तीसरा संशोधन बिल के क्लॉज 4 के अनुसार संविधान के आर्टिकल 332 के बाद एक नया आर्टिकल 33A जोड़ा जा रहा है, जिसके अनुसार महिलाओं के लिए स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में 33% सीटों का प्रावधान हम करने जा रहे हैं। और जो चौथा एक क्लॉज है 5, उसके अनुसार संविधान का आर्टिकल 334 के बाद एक नया आर्टिकल 33A जोड़ा जा रहा है, जिसके अनुसार महिलाओं के लिए ये आरक्षण जो आज ये सदन चर्चा के लिए ले रहा है, ये आरक्षण 15 सालों के लिए प्रभावी रहेगा। 15 सालों के बाद अगर इसको बढ़ाना है तो ये संसद ही तय करेगी, ये संसद को अधिकार रहेगा। और ये जो सीटें हैं जितनी आज है, जैसे जैसे सीटें बढ़ती जाएगी 33% के अनुसार महिलाओं का आरक्षण भी बढ़ता जाएगा। अब मैं थोड़ा सा कि काफी कल भी चर्चा हुई, मैं थोड़ी हिस्ट्री देना चाहता हूं कि भारतीय जनता पार्टी ने अपने राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक जो वडोदरा में हुई, उसमें सबसे पहले संशोधन करके महिलाओं को सशक्त करें पार्टी में
इसके लिए 33% महिलाओं से पद भरे जाएंगे ऐसा निर्णय किया। उसके बाद वातावरण बढ़ा, दूसरी पार्टियों में भी प्रेशर आया। अब किया कि नहीं किया मुझे पता नहीं है, लेकिन उसके बाद से भाजपा लगातार लोकसभा और राज्यसभा में 33% सीटें आरक्षित करने के लिए निरंतर प्रयास करती रही। और जब अटल जी की सरकार आई तो बिल लेकर के भी आई, कई बार सर्वसम्मति की बैठकें बुलाई सभी दलों की, कई बार प्रयास अटल जी ने किए। 12वीं लोकसभा के समय 98 में, 13वीं लोकसभा के समय 99 में महिला आरक्षण विधेयक लोकसभा में प्रस्तुत किया गया, और उपलब्ध रिकॉर्ड के अनुसार 1996 में 11वीं लोकसभा के दौरान एसटी देवगौड़ा के समय भी ये पहली बार प्रस्तुत हुआ। उसके बाद ये कमेटी में चला गया और कमेटी ने रिपोर्ट दी, रिपोर्ट देने के बाद लोकसभा भंग हो गई तो वो बिल भी समाप्त हो गया। मैं ये हिस्ट्री इसलिए देना चाहता हूं कि बाद में फिर यूपीए फर्स्ट के समय 17 दिसंबर 2009 में ये जो कमेटी की रिपोर्ट आई, जो बिल इन्होंने पेश किया मनमोहन सिंह जी के समय, इस रिपोर्ट के बाद 9 मार्च 2010 को ये बिल राज्यसभा में चर्चा के लिए लाया गया। दो दिन चर्चा हुई, चर्चा का दौरान विरोध भी काफी हुआ, कुछ सांसदों ने बिल की कॉपियां भी फाड़ी, लेकिन अंततः राज्यसभा से ये बिल पास हुआ। इसमें भाजपा का सपोर्ट था, भारतीय जनता पार्टी ने खुले मन से सपोर्ट किया था इस बिल का। राज्यसभा में चर्चा तथा पास होने के बाद 12 मार्च को अध्यक्ष जी, जैसा आप प्रक्रिया जानते हो संसदीय परंपरा की, 12 मार्च 2010 को यह बिल लोकसभा में कम्युनिकेट हो गया। लोकसभा के सेक्रेटरी जनरल ने इसको पढ़ दिया तो ये लोकसभा की प्रॉपर्टी हो गया, और जब प्रॉपर्टी हो गया तो उसके बाद कई बार हम प्रतिपक्ष में थे उस समय, हमने भी डिमांड की कि इस बिल को ले आओ, लेकिन इनको सत्ता सुख का ज्यादा विषय था, इस बिल के बारे में चिंता कम थी, इसलिए बिल लेके नहीं आए। फिर लोकसभा जैसे ही भंग हुई 18 मई 2014 को, तो ये बिल भी लैप्स हो गया। तो लोकसभा में तो कभी इनके पीरियड में चर्चा के लिए नहीं आया। फिर मैं ये कहना चाहता हूं कि ये कल जो अननेसेसरी ये विवाद कर रहे थे, संविधान में साफ लिखा हुआ है आर्टिकल 107 के सब आर्टिकल 5 में प्रावधान है, यदि कोई बिल लोकसभा में लंबित है तो वे लोकसभा के विघटन के साथ ही लैप्स हो जाएगा, इट इज ए कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन। तो मैं आपके माध्यम से ये कहना चाहता हूं कि ये बहुत महत्वपूर्ण बिल है, इसमें अगर सर्वसम्मति बने आपके माध्यम से तो बहुत अच्छा रहेगा, सदस्यों के जो सुझाव आएंगे उनको हम जरूर ध्यान में लाएंगे। क्योंकि एक कविता के माध्यम से अभी का भाषण में समाप्त करना चाहता हूं, नारी के बारे में हमारे शास्त्रों में लिखा है, तुम सृष्टि की आधारशिला, तुमसे मानव को प्राण मिला, संगीत तुम्हारा कण कण में, तुमने जीवन में रंग भरा, तुम मां भी हो और बेटी भी, तुम बहन और अर्धांगनी, तुम प्रेम भी हो और शक्ति भी, तुमसे ही जीवन पूर्ण हुआ। ये बिल पास करो जिससे ये हमारा प्रतिनिधित्व वाला मामला भी पूर्ण होगा। बहुत बहुत धन्यवाद अध्यक्ष जी, मैं चाहता हूं कि चर्चा प्रारंभ की जाए और सर्वसम्मति से बिल को पास करने का प्रयास किया जाए। आपको एक मिनट अध्यक्ष जी, आपको पूरी डिबेट पे पर्याप्त मौका दिया जाएगा, उस समय आप विषय रख देना। श्रीमती सोनिया गांधी जी, अध्यक्ष महोदय, आपने मुझे बोलने का इजाजत दिया, मैं आपकी आभारी हूँ। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की तरफ मैं नारी शक्ति बंधन अधिनियम 2023 के समर्थन में खड़ी हुई हूँ। धुएं से बड़ी हुई रसोई से लेकर रोशनी से जगमगाती हुई स्टेडियम तक भारत की स्त्री का सफर बहुत लंबा, लेकिन आखिरकार उसने मंजिल को छू लिया है। उसने जन्म दिया, उसने परिवार चलाया,
उसने पुरुषों के बीच तेज दौड़ लगाई और असीम धीरज के साथ अक्सर खुद को हारते हुए लेकिन आखिरी बाजी में जीतते हुए देखा। भारत की स्त्री के हृदय में महासागर जैसा धीरज है। उसने खुद के साथ हुई बेईमानी की शिकायत नहीं की और सिर्फ अपने फायदे के बारे में कभी नहीं सोचा। उसने नदियों की तरह सबकी भलाई के लिए काम किया है और मुश्किल वक्त में हिमालय की तरह अधिक रही। स्त्री के धैर्य का अंदाज लगाना नामुमकिन है। वह आराम को नहीं पहचानती और तक जाना भी नहीं जानती। हमारे महान देश की माँ है स्त्री, लेकिन स्त्री ने हमें सिर्फ जन्म ही नहीं दिया है, अपने अपने आंसुओं खून पसीने सींच कर हमें अपने बारे में सोचने लायक बुद्धिमान और शक्तिशाली भी बनाया है। अध्यक्ष महोदय, स्त्री का मेहनत, स्त्री का गरिमा और स्त्री के त्याग की पहचान करके ही हम लोग मनुष्यता की परीक्षा में पास हो सकते हैं। आज़ादी की लड़ाई और नए भारत के निर्माण के हर मोर्चे पर स्त्री पुरुष के साथ कंधे से कंधा मिलाकर लड़ी है। वह उम्मीदों, आकांक्षाओं, तकलीफों और गृहस्थी के बोझ के नीचे नहीं दबी। सरोजनी नायडू, सुचेता कृपलानी, अरुणा आसफ अली, विजयलक्ष्मी पंडित, राजकुमारी अमृत कौर और उनके साथ तमाम लाखों लाखों महिलाएं से लेकर आज की तारीख तक स्त्री ने कठिन समय में हर बार महात्मा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल, बाबा साहब अम्बेडकर और मौलाना आज़ाद के सपनों को ज़मीन पर उतार कर दिखाया है। इंदिरा गांधी जी का व्यक्तित्व इस सिलसिले में एक बहुत ही रोशन और जिंदा मिसाल है। अध्यक्ष महोदय, खुद मेरी जिंदगी का यह बहुत मार्मिक क्षण है। पहली दफा स्थानीय निकायों में स्त्री की भागीदारी तय करने वाला संविधान संशोधन मेरे जीवन साथी राजीव गांधी जी ही लाए थे। उन्होंने लाए थे जो राज्यसभा में 7 वोटों से गिर गया था। बाद में प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव जी के नेतृत्व में कांग्रेस सरकार ने ही उसे पारित कराया। आज उसी का नतीजा है कि देश भर के स्थानीय निकायों के जरिए हमारे पास 15 लाख चुनी हुई महिला नेता है। राजीव गांधी जी का सपना अभी तक आधा ही पूरा हुआ है। इस बिल के पारित होने के साथ ही वह पूरा होगा। अध्यक्ष महोदय, कांग्रेस पार्टी इस बिल का समर्थन करती है। हमें इस बिल के पास होने से खुशी है, मगर इसके साथ साथ एक चिंता भी है। मैं एक सवाल पूछना चाहती हूँ। पिछले 13 वर्षों से भारतीय स्त्रियाँ अपनी राजनीतिक जिम्मेदारी का इंतज़ार कर रही हैं और अब उन्हें कुछ वर्ष और
इंतजार करने के लिए कहाँ जा रहा है? कितने वर्ष? 2 वर्ष, 4 वर्ष, 6 वर्ष, 8 वर्ष? क्या भारत की स्त्रियों के साथ बर्ताव उचित है? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की मांग है कि यह बिल फौरन अमल में लाए जाए, लेकिन इसके साथ ही कास्ट सेंसस कराकर शेड्यूल ट्राइब ओबीसी की महिलाओं के आरक्षण की व्यवस्था की दी जाए। सरकार को इसे साकार करने के लिए भी जो कदम उठाने की जरूरत है वह उठाने ही चाहिए। अध्यक्ष महोदय, स्त्रियों के योगदान की स्वीकार करने और उसके प्रति आभार व्यक्त करना का यह सबसे उचित समय। इस बिल को लागू करने में और देरी करना भारत की स्त्रियों के साथ घोर नाइंसाफी है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की तरफ से मैं आपके द्वारा सरकार से मांग करती हूं कि नारी शक्ति बंधन अधिनियम 2023 को उसके रास्ते की सारी रुकावटों को दूर करते हुए जल्दी से जल्दी लागू किया जाए। ऐसा करना न सिर्फ जरूरी है बाकी संभव भी है। धन्यवाद। കോൺഗ്രസ് മുൻ അധ്യക്ഷ സോണിയ ഈ ബില്ലിൽ പിന്തുണ അർപ്പിച്ചിരിക്കുകയാണ്. കോൺഗ്രസ് ഈ ബില്ലിനെ അനുകൂലിക്കുന്നു, പക്ഷേ ജാതി സെൻസസ് ഒക്കെ നടത്തണം എന്നുള്ള സ്ഥിരം INDIA മുന്നണിയുടെ നിലപാടും കൃത്യമായി തന്നെ സഭയിൽ ആവശ്യപ്പെടുകയാണ്.